हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका गुरुटेक चैनल में। और आज आपके सामने है बेस्टॉन का होम थिएटर है। यहाँ पर इसका प्रॉब्लम ऐसा है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर बेस्टॉन का होम थिएटर है। इसका प्रॉब्लम ऐसा है कि ये जब चालू करते हैं तो इसका बेस का आवाज़ तो आ रहा है, लेकिन जो पीछे वाला जो साउंड होता है इसके अंदर ये यहाँ से आवाज़ नहीं आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है वो चेक करेंगे। और सबसे पहले ये होने के बाद हमें यहाँ पर इसके अंदर ब्लूटूथ सिस्टम भी नहीं है, तो उसको ब्लूटूथ सिस्टम भी हमें करना है। तो वो कैसे करें, तो बनी रहेगा इस वीडियो में। पूरे डिटेल्स में यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर कैसे इसको ठीक करना पड़ेगा हमें। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं इसको खोल लेता हूँ। तो सबसे पहले तो इसका खोलेंगे। खोलने के बाद आपको प्रॉब्लम भी दिखा देता हूँ मैं, क्योंकि सबसे पहले तो प्रॉब्लम क्या है ये आपको समझना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको खोल के यहाँ पर दिखा देता हूँ। ओके, यहाँ पर मैंने स्क्रू वगैरह जो है खोल दिया है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो होम थिएटर है इसके इस तरह का इसका किट है। तो आप मैं आपको एक बार इसको चालू करके दिखा देता हूँ कैसा इसका कंडीशन है। तो यहाँ पर देखिए सीरीज इसका जल जाएगा। तो ये लगाने के बाद ये भी प्रॉब्लम है कि ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए सीरीज इसका जल गया। इसका मतलब क्या है, इसके अंदर कुछ न कुछ शॉर्टिंग है। लेकिन यहाँ पर होम थिएटर चालू हो चुका है। और जो यहाँ पर वूफर है वो बिल्कुल यहाँ पर आपको आवाज आ रही, गुंग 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 करके आवाज आ रही है ना, वैसे आवाज आ रही है। तो ये लाइट जो है ये नहीं जलना चाहिए जबकि हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये क्यों जलता है, ज़्यादातर ये जो इसके आईसी होते हैं वो शॉर्ट होने के कारण ये जो सीरीज लाइट है वो जल जाता है। तो देखिए यहाँ पर कौन सा जो आईसी है जो इसका खराब है, तो हमें उसको निकालना है। उसके बाद हम इसको चालू करने के बाद इसको फिर ब्लूटूथ जो है उसको बिठाएंगे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि जो बाहर वाले जो स्पीकर का ये होता है, ऐसे होता है, वो कौन सा है। देखिए यहाँ पर मैंने ऑन किया था, इतना ज़्यादा हीटिंग हो चुका है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं नीचे की ओर करता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। नीचे की ओर ये जो आईसी है यहाँ पर हीट हो चुके हैं, मतलब ये जो हीटसिंग है इसका बहुत सारा हीटिंग हो चुका है। तो ये शॉर्ट होने के कारण हीटिंग हो जाता है। तो इसको कैसे देखना है, देखिए यहाँ पर यहाँ से जाएगा ये जो ऊपर के लिए, यहाँ से ये ऊपर के लिए जाएगा। तो इसका रिलेटेड जो आईसी होगा ये ऊपर का है। तो ऊपर का आईसी छोड़ के ये दोनों आईसी हम पहले ट्राई करेंगे। ट्राई मतलब इसका ये जो शोल्डर होता है उसको निकालेंगे। निकालने के बाद देखते हैं कि हमारा सीरीज जलता है कि नहीं जलता है। ऊपर तो चलिए वहाँ पर हमें ये जो है इसको ट्राई करते हैं। उसके बाद देखते हैं कि ये जो प्रॉब्लम है उसको हम ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको अभी ट्राई कर रहा हूँ। ये जो एक एक पहले ट्राई करेंगे, एक ट्राई करने के बाद फिर चालू करके देखेंगे कि एक शॉट है या दो शॉट है, उससे हमें पता चलेगा। थोड़ा सा वक्त लगता है दोस्तों ड्राई शॉल्विंग निकालने के लिए। 1 मिनट के अंदर मैं इसको कर लेता हूँ। कौन सा आईसी वो भी आपको दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए
यहाँ पर ये जो है ना यहाँ पर, तो इसको मैं निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पर इसको खोल लेते हैं। यहाँ पर जो 2 नंबर का मैंने यहाँ पर आईसी खोला है। दो नंबर का आईसी खोलने के बाद देखते हैं कि ये हमारा जो सीरीज बल्ब जो था ये जलता है कि नहीं। देखिए यहाँ पर ये जो आईसी है यहाँ पर मैंने निकाल लिया है। तो देखिए अभी यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर निकल चुका है। अभी देखते हैं क्या होता है। अभी देखिए यहाँ पर सीरीज जो लाइट है यहाँ पर मैं ऑन करता हूँ। इसको एक बार ऑन करता हूँ, देख सकते हैं। ये ऑन करने के बाद ये सीरीज बल्ब जो है जलता है कि नहीं देखेंगे, क्योंकि ये कभी शॉर्ट हो सकता है। तो ये बल्ब जल जाएगा, नहीं तो फिर से वापस लग जाएगा। तो अभी नहीं है। देखिए यहाँ पर फिर से लाइट जल गया और ये हमने निकाला है यहाँ पर। और इसको फिर दूसरा जो आईसी है ये भी हमें निकालना पड़ेगा। तो उसके बाद पता चलेगा कि और एक निकालना है कि इससे काम चल जाएगा। मतलब 3 आईसी रहते हैं, 3 आईसी में से कोई 1-2 आईसी खराब होने के कारण ये प्रॉब्लम आ जाता है। ओके, तो अभी दूसरे स्पीकर का मैं जो कनेक्शन होता है उस आईसी पर, उसको मैं रिमूव करता हूँ यहाँ से। तो देख सकते हैं यहाँ पर दूसरा भी जो आईसी था यहाँ पर मैं, ये देखिए यहाँ पर जो आईसी इसको भी रिमूव कर दिया है। इसको भी निकाल लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। दोस्तों इसलिए ये बारी बारी हमें एक एक आईसी जो होता है उसको रिमूव करके देखना पड़ता है कि इसके अंदर एक्चुअली शॉर्ट कौन सा आईसी है। तो यहाँ पर अभी मैंने एक छोटे से स्पीकर होते हैं उनका एक ये जो आईसी था एक निकाल दिया और एक बाकी है। और ये निकालने के बाद हमारा जो सीरीज लाइट लगता है वो बंद होना चाहिए। नहीं बंद हुआ तो हमें फिर से ऊपर का आईसी भी निकालना पड़ेगा, लेकिन शायद ऊपर थोड़ा थोड़ा बचता है। इसका मतलब ऊपर का आईसी ओके होगा और ये दोनों आईसी शॉर्ट होने की वजह से वो भी नहीं चल रहा था। तो ये आईसी निकालने के बाद हमें पता चलेगा क्या ऊपर का आईसी ओके है या नहीं है। तो फिर इस हिसाब से हम उसको निकाल सकते हैं। ओके, तो चलिए इसको मैंने दूसरा जो आईसी था वो भी निकाल दिया है। अभी देखते हैं यहाँ पर ये निकालने के बाद देखिए ये आईसी भी मैंने निकाल दिया। अभी दोनों छोटे छोटे जो स्पीकर होते हैं सराउंड होते हैं उनके दोनों आईसी मैंने निकाल दिया है, खाली ऊपर का आईसी मैंने निकाला नहीं है। तो अभी देखते हैं यहाँ पर फिर से वायर लगा के कि सीरीज लाइट लगता है कि नहीं लगता है। अभी देखिए दोनों ये आईसी था हमने निकाल दिया है ओके, और यहाँ पर एक ऊपर का आईसी बाकी है ओनली। चलो देखते हैं। अभी मैं ऑन करता हूँ। देखिए ऑन किया इसको होम थिएटर को। अभी देखिए सीरीज लाइट इसका बंद हो चुका है। मतलब सीरीज लाइट अभी नहीं लग रहा था, पहले जैसे लग रहा था। इसका मतलब ऊपर आईसी ओके है और ऊपर का आवाज भी अभी थोड़ा थोड़ा आ रहा है, मतलब ओके आ रहा है। तो नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ऊपर का आवाज तो उसमें आ रहा है और ये दोनों आईसी यहाँ पर देखिए यहाँ पर ऑन किया है यहाँ पर। ओके, तो आपको थोड़ा थोड़ा आवाज मैंने किया है क्योंकि ओपन होम थिएटर है तो आवाज उसका जितना ज़्यादा नहीं आएगा। तो चलिए ये दोनों आईसी डाल दिए हैं मैंने यहाँ पर। तो अभी ओके हो चुका है यहाँ पर। और अभी इसका ब्लूटूथ भी डाल दिया है यहाँ पर। देख सकते हैं ये जो ब्लूटूथ किट है इसके अंदर ये ब्लूटूथ किट लगाना था। तो ये ब्लूटूथ पीस इस तरीके से मैंने जोड़ दिया है। देख सकते हैं यहाँ पर 5 वोल्ट दे दिया है और यहाँ पर जो होम थिएटर का इनपुट होता है वहाँ से हमने इसका वायर जोड़ दिया है। तो ये ब्लूटूथ भी हो चुका है, कंप्लीट इसका काम हो चुका है। और अभी हम इसको चालू करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमें इसको क्या करना पड़ेगा, फिटिंग करना पड़ेगा। मतलब ये होम थिएटर को जो प्रॉब्लम था ये आईसी शॉर्टिंग था छोटे स्पीकर का और इसके अंदर ब्लूटूथ फिटिंग करना था। तो दोनों काम मैंने कर लिए। अभी ये मीटर जो है कंप्लीट फिटिंग हो चुका है। अभी ये कंप्लीट चल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर आप।
ये वीडियो कभी आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के। तो वो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। ओके ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही कुछ टॉपिक लेकर, ऐसा ही कुछ वीडियो लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही कुछ टॉपिक लेकर। ओके, चलो, थैंक यू।